जय बांगला जय हिंद बेड़ोबे ममता बनर्जी जिंदाबाद बेड़ोबे सबाई मेरुदंड बिक्री करते पारे ना तुमियो मानुष आमियो मानुष तफातटा शुधु सीढ़ दाड़ाय तफातटा शुधु सीढ़ दाड़ाय क्षमता आछे जा करार करे नाओ केड़े आंगुल तोमार केड़े आंगुल छुए देखिए दाओ परेर जवाबटा गणतांत्रिक भावे मानुष निर्वाचनेर माध्यमे दिए देबे आर जारा फ्लाइट धरे आसछेन ओई फ्लाइटेई पैकेट करे आबार गुजरात आर मध्यप्रदेशे पाठाबो एई पवित्र माटीके साक्षी रेखे बोले जाच्छी आपनारा छुने राखुन गतकाल गुजराते एकटा क्रिकेट स्टेडियम उद्बोधन करेछे मोतेराय अहमदाबादेर काछे भारतवर्षेर राष्ट्रपति एकजन शिड्यूल कास्ट लोक ताके निये गेछे निये गिये प्रधानमंत्री नामे नामकरण करा क्रिकेट स्टेडियम उद्बोधन कराच्छे कोनोदिन शुनेछेन मानुषेर एकटा लोक जीवित भारतेर प्रधानमंत्री तार नामे राष्ट्रपतिके दिये क्रिकेट स्टेडियम उद्बोधन कराच्छे साधारणत नामकरण कारे कार नामे हय कोनो विशाल केउ प्रख्यात कोनो फुटबलार समाज संस्कारक देशनायक पथप्रदर्शक कोनो बड़ किंवदंती तादेर नामे हय ভারতবর্ষের রাষ্ট্রপতিকে নিয়ে গেছে নিয়ে গিয়ে বলছে প্রধানমন্ত্রীর নামে ক্রিকেট স্টেডিয়াম উদ্বোধন করতে হবে কেন শিডিউল কাস্ট তার কথায় তার মানে স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী ঠিক করবে কি হবে কি না হবে আপনারা এটাকে সমর্থন করেন আমি জিজ্ঞেস করতে চাই আপনাদের আপনারা সমর্থন করেন দলিত আদিবাসী শিডিউল কাস্টের উপর যেভাবে ভারতীয় জনতা পার্টি অত্যাচার করেছে গত সাত বছর ধরে আগামী দিন বাংলায় আপনারা জবাব দেবেন কি দেবেন না একমাত্র মহিলা মুখ্যমন্ত্রী সারা দেশে মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় মাথায় রাখবেন যাকে চমকে ধমকে বিজেপি নিজের বশ্যতা স্বীকার করাতে পারেনি আমার মায়েরা বসে আছে আমার ভাইয়েরা বসে আছে বলুন আপনারা চান মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় মাথা নত করুক আপনারা চান মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় আত্মসমর্পণ করুক আপনারা চান মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় এদের বশ্যতা স্বীকার করুক আপনারা চান বাংলার মাটি বাংলার আবেগের সাথে মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় সৌদা করুক আপনারা চান এই মাটির যে কৃষ্টি সংস্কৃতি দিল্লির বুকে বিক্রি করে দেওয়া হোক আপনারা চান এই ঐতিহ্যকে দিল্লির বুকে বিক্রি করে দেওয়া হোক আপনারা চান এই দেশের বা এই মাটির বা এই রাজ্যের যে অতীত বা সংগ্রামের ইতিহাস সেটা আগামী দিন দিল্লির কাছে বিক্রি করে দেওয়া হোক বহিরাগতদের কাছে চান জোরে বলুন জোরে বলুন চান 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 আপনারা চান মমতা ব্যানার্জি লড়াই করুক আপনারা চান মমতা ব্যানার্জি লড়াই করুক আপনারা চান শেষ রক্তবিন্দু পর্যন্ত লড়াই করুক আপনারা চান মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় যেভাবে প্রতিনিয়ত আপনাদের পাশে ছিল আগামী দিন থাকুক আপনারা চান মতুয়াদের যেভাবে সম্মান দিয়েছে মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় তার সরকার আগামী দিন একই পথে কাজ করুক চান আমি আপনাদের কথা দিয়ে যাচ্ছি যারা নাগরিকত্বদের ভুল কথা আপনাদের বলছে যতদিন মমতা বন্দ্যোপাধ্যায় বাংলায় জীবিত আছে আপনাদের কেশাগ্রকে স্পর্শ করতে পারবে না কেশাগ্র এটা আমার কথা আপনাদেরকে আপনাদের কাছে ভোটার আইডি কার্ড আছে আর বলছে মতুয়াদের নাগরিকত্ব দেবো আরে কে ভাই তুমি নাগরিকত্ব দেওয়ার তোমার নিজের বাবার দাদার ঠাকুরদার কাগজপত্র নিয়ে বাংলায় পরের র্যালিতে দেখাবে তারপর মতুয়াদের কাছে কাগজ চাইবে আসামে দেখেছেন তো কি হয়েছে ১৯ লক্ষর মধ্যে ১২ লক্ষ হিন্দু বাঙালি এনআরসি করে বার করে দিচ্ছে ১৯ লক্ষর মধ্যে ১২ লক্ষ হিন্দু বাঙালি শুনে রাখুন ওদিকে প্রধানমন্ত্রী রামলীলা ময়দানে গিয়ে বলছে এনআরসি কা কোই চর্চাই নেই হুয়া হ্যায় আর অমিত শাহ এসে বলছে সিএ হোগা তাহলে দেখুন কে ভাওতা দিচ্ছে এই ফাঁদে পা দেবেন এই ফাঁদে পা দেবেন জোরে বলুন এই ফাঁদে পা দেবেন এই ফাঁদে পা দেবেন আগামী দিন বাংলার স্বার্থে লড়াই করবেন মমতা বন্দ্যোপাধ্যায়ের স্বার্থে লড়াই করবেন বাংলার মাটির স্বার্থে লড়াই করবেন মমতা ব্যানার্জির হাত শক্তিশালী করবেন তৃণমূল কংগ্রেসকে জেতাবেন বাংলাকে জেতাবেন ঠাকুরনগরকে জেতাবেন আরো জোরে বলুন জেতাবেন জেতাবেন বাংলা নিজের জোরে বাংলা নিজের বাংলা নিজের বাংলা নিজের
বাংলা নিজের আরো জোরে আওয়াজ তুলুন, বহিরাগতদের দিন বিদায়। আরো জোরে আওয়াজ তুলুন, যত জোর আছে গলায় তত জোরে আওয়াজ তুলুন। দিল্লি, গুজরাট, মধ্যপ্রদেশ যেন কেঁপে যায় আজকে ঠাকুরনগরের আওয়াজে। আওয়াজ তুলুন, বহিরাগতদের দিন বিদায়, বহিরাগতদের দিন বিদায়। সাগর থেকে পাহাড় মানুষের রায়, এই ঠাকুরনগরের জনগণের রায়। পরিযায়ী নেতা আসে, পরিযায়ী নেতা যায়, কন্যাশ্রী করেছে বিশ্ব জয়। আরে যখন ডাকি তখন পাই, সাগর থেকে পাহাড় জনতার রায়। পড়ে নাও, লেখা আছে আকাশের গায়, বহিরাগতদের দিন বিদায়। আওয়াজ উঠেছে পাড়ায় পাড়ায়, বিনামূল্যে খাদ্য পায়, বিনামূল্যে স্বাস্থ্য পায়, বিনামূল্যে শিক্ষা পায়। আওয়াজ উঠেছে পাড়ায় পাড়ায়, ঠাকুরনগরে আগামীর রায়। এই উত্তর চব্বিশ পরগনা দিচ্ছে রায়, এই আগামী দিন বাংলার রায়, এই আগামী দিন বাংলার রায়। বাংলার বিরুদ্ধে আর চলবে না অন্যায়, সাগর থেকে পাহাড় জনগণের রায়। সর্বত্র সবাই চায় বাংলা নিজের, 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 বাংলা নিজের। এবার জোরে আওয়াজ তুলুন, দুহাত তুলে, বাংলা নিজের, বাংলা নিজের, বাংলা নিজের, বাংলা নিজের, বাংলা নিজের, বাংলা নিজের। মোদি আসে, মোদি যায়, বাংলা নিজের, বাংলা নিজের, বাংলা নিজের, বাংলা নিজের, বাংলা নিজের, বাংলা নিজের। সকলকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। জয় হিন্দ, জয় বাংলা, জয় হরিচাঁদ, জয় গুরুচাঁদ, জয় হরিবল। आने का प्रयास किया गया। हम सबको याद है कि 7 फरवरी को प्रधानमंत्री मोदी जी वेस्ट बंगाल में आए थे और उन्होंने 4,700 करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट्स को स्वीकृति दे करके बंगाल की उन्होंने पूरा सहयोग किया है, यह हमको समझना चाहिए। मित्रों, अगर हम विकास की कहानियों के बारे में चर्चा करें तो मुझे दुख के साथ कहना पड़ता है कि मैं भारत का पूर्व स्वास्थ्य मंत्री तो बंगाल अगर भारत की 55 करोड़ प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि लगभग 73 लाख लोग किसानों को 12,000 रुपए, 2,000 की 6 किस्तें मिल चुकी हैं, 7वीं किस्त दी जा रही है, लेकिन बंगाल की जनता को वंचित रखा गया है। हम आपसे निवेदन करेंगे, मई महीने में ममता जी को आराम देना,
और भारतीय जनता पार्टी को काम देना, आशीर्वाद देना। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि मिलेगी और सम्मान के साथ 14,000 रुपए प्रति किसान की बकाई राशि भी मिलेगी, यह भी हमको ध्यान में रखना चाहिए। उसी तरीके से अगर हम कहें कि फार्मर्स के साथ साथ स्वच्छ भारत अभियान में, तो बंगाल के दृष्टि से जहां 11 करोड़ टॉयलेट्स बने, इज्जत घर बने, तो बंगाल में भी लगभग 1,40,00,000 इज्जत घर बनाए गए, ये हमको ध्यान में रखना चाहिए। अगर हम जनधन योजना की बात करें तो 40 करोड़ लोग जनधन योजना के खाते से जुड़े, तो 1,92,00,000 यानी 2 करोड़ के आसपास लोग बंगाल के भी जुड़े हैं, ये भी हमको ध्यान में रखना चाहिए। उज्ज्वला योजना, उजाला योजना, सौभाग्य योजना, हर दृष्टि से हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी ने भारत की तस्वीर बदलने का प्रयास किया और बंगाल की तस्वीर को भी बदलने का प्रयास किया है, यह हमको ध्यान में रखना चाहिए। लेकिन हां, इसमें कोई दो राय नहीं है कि यहां रुकावटें पैदा की गई हैं, उन रुकावटों को हटाना है। डबल इंजन की सरकार चाहिए, ऊपर मोदी जी की सरकार तो नीचे पश्चिम बंगाल में कमल भारतीय जनता पार्टी की सरकार चाहिए, यह हमको ध्यान में रखना चाहिए ताकि हम विकास कर सके। मित्रों, अगर हम बात करें इस बार के यूनियन बजट की, तो 675 करोड़ रुपए दिए, 675 किलोमीटर की सड़क बनने के लिए सिलीगुड़ी तक 25,000 करोड़ रुपए का सैंक्शन किया गया है। ईस्ट कॉरिडोर के लिए खड़गपुर से लेकर विजयवाड़ा के लिए पैसे दिए गए हैं, उसी तरीके से ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर के लिए भुसावल से लेकर खड़गपुर तक, इसके लिए भी पैसे दिए गए हैं, और लगभग 1,000 करोड़ रुपए चाय बागानों के, हमारे चाय बगीचे में काम करने वाले लोगों के लिए दिया गया है, ये हमको समझना चाहिए, जिससे शिक्षा का विकास होगा, स्वास्थ्य के दृष्टि से हम उनकी सेवा कर सकेंगे और ये स्वास्थ्य के दृष्टि से हम उनको हर तरीके से लाने का प्रयास करेंगे और ये हम इसको हम आगे बढ़ाएंगे। मित्रों, मुझे पता चला कि कल हुगली में, शायद हुगली था जहां जहां बीजपुर कल ममता जी ने हुबली में अपने वक्तव्य में यह कहा कि हमको बंगाल की जनता के लिए टीका लगाने की व्यवस्था करनी होगी। हम उनसे कहना चाहते हैं, ममता जी, प्रधानमंत्री मोदी जी ने यह कह दिया है कि 1 मार्च से जिस व्यक्ति की भी उम्र 60 साल से ऊपर होगी उसको 10,000 हमारे सरकारी केंद्रों में मुफ्त टीकाकरण होगा, इस बात का उन्होंने ऐलान कर दिया है। ममता जी ने कहा कि हमको टीकाकरण के लिए व्यवस्था की जाए, उनको हम जानकारी देना चाहते हैं कि ममता जी, 45 साल की उम्र से ज्यादा लोग जो बीमार हैं, जो कोमॉर्बिडिटी के केस हैं, जिनको डायबिटीज है, जिनको हाइपरटेंशन है, उनको भी मुफ्त टीका लगेगा, इसकी बातचीत कर ली गई है, ये दे दिया जाएगा। लेकिन ममता जी, ये पूरा सफिशिएंट नहीं है, अभी बहुत से टीके बंगाल को लगने हैं। आयुष्मान भारत टीका को होबे, आयुष्मान भारत का भी टीका लगेगा, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि, इसका भी टीका लगना जरूरी है ताकि यहां के लोगों का विकास हो सके, इसके लिए हमको काम करना है। और तोलाबाजी विरुद्ध टीका लगबे, तोलाबाजी विरुद्ध, चौल चोर विरुद्ध टीका लगबे, ए त्रिपाल चोर विरुद्ध टीका लगबे, ए कॉट मनी विरुद्ध टीका लगबे, एक हम तैयारी करेंगे, इसका हम तैयारी करेंगे। अरे यहां पर आपने क्या स्थिति ला करके खड़ी कर दी, कट मनी, तोलाबाजी, तुष्टीकरण, इन सबके खिलाफ
बंगाल की जनता मई महीने में टीका लगाएगी, इसको भी हमको समझना चाहिए, यह भी हमको ध्यान में रखना चाहिए। आप कहते हैं कि हम बंगाल की बेटी हैं, कभी आप दीदी होते हैं कभी आप बेटी होते हैं, हमें कोई आपत्ति नहीं है, बंगाल की आप बेटी हैं, आप बंगाल की दीदी हैं, लेकिन बंगाल की बेटियों का हाल क्या है? सबसे ज्यादा रेप केस में टॉप कर रहा है तो बंगाल कर रहा है। बंगाल की बेटियों की आपने कहां चिंता की? सबसे ज्यादा घर में वायलेंस, डोमेस्टिक वायलेंस अगर हो रही है तो वो बंगाल में हो रही है, आपने बेटियों की बहनों की कहां चिंता की? सबसे ज्यादा ह्यूमन ट्रैफिकिंग अगर कहीं हो रहा है तो वो बंगाल में हो रहा है, दीदी आपने कहां चिंता की? सबसे ज्यादा ह्यूमन ट्रैफिकिंग चाय के बागानों में ट्राइबल महिलाओं की हो रही है, दीदी आपने बंगाल की बेटियों की कहां चिंता की? हमारे मनीष शुक्ला शहीद हो गए, उनके माता की गोद सुनी हो गई, उनकी पत्नी का सिंदूर आपने उजाड़ लिया, आपने बंगाल की बेटियों की कहां चिंता की? हमारे 130 जवान अपने जान खो बैठे, शहीद हो गए टीएमसी के गुंडों के द्वारा, आपने उन बेटियों की कहां चिंता की है? अगर मैं बात करूं तो अगर मैं रेप केसेस की बात करूं तो हमारे ध्यान में आता है कि जिस तरीके से आपने यहां पर जो केसेस हुए हैं रेप केसेस, वो हम सबको मालूम है कि उन्होंने बंगाल को शर्मसार किया है, और एक भी केस जो प्रसिद्ध केसेस हुए जिसके बारे में घटनाएं दुनिया में चर्चा हुई, उन केसेस को अभी भी वो अनसॉल्व्ड हैं। इसलिए मैं ये कहना चाहूंगा कि आप बंगाल की बेटी हैं, आप बंगाल की दीदी हैं, लेकिन बंगाल की बेटियां और बंगाल की दीदियां यहां सुरक्षित नहीं है, इसके बारे में हमको सोचना चाहिए, इसके बारे में हमको ध्यान रखना चाहिए। और इसलिए मैं आपसे निवेदन करने आया हूं, आपका बहुत समय नहीं लूंगा, बंगाल की तस्वीर बदलने की दृष्टि से प्रधानमंत्री जी ने आपको हुगली में सारी बातें कही हैं, उन्होंने आपको यहां पर आकर के सारा कुछ कहा है, गृह मंत्री जी ने आपको सारी बातें बताई हैं, आगे भी प्रधानमंत्री आएंगे वो चर्चा करेंगे, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि जो आपने टीकाकरण की बात की है, टीकाकरण तो आयुष्मान का होना है, टीकाकरण तो प्रधानमंत्री कृषक योजना का होना है, टीकाकरण तो टोलाबाजी के खिलाफ होना है, टीकाकरण तो यहां चोर चोर के खिलाफ होना है, यहां पर टीकाकरण अगर होना है तो त्रिपाल चोर के खिलाफ होना है, और यहां पर ये जो पीसी और भाईपो की सरकार है इसको नमस्कार करना है और कमल का स्वागत करना है, इसके लिए हमको काम करना है। मित्रों आप बताइए, जब मैं कहता हूं चौल चोर के, अब मैंने तो नहीं कहा, ये तो बंगाल की जनता कह रही है, ये तो लोग कह रहे हैं, ये इस बात का सूचक है कि आज भ्रष्टाचार, अनाचार, मिस गवर्नेंस, कुशासन, ये सब का अगर कोई प्रतिमूर्ति है तो वो टीएमसी की सरकार है, वो ममता जी की सरकार है, ये हमको समझना चाहिए। और इसीलिए अब समय आ गया है जब हमको सिरे से उखाड़ना चाहिए और इस सरकार को आराम करने के लिए छोड़ना चाहिए, और काम करने वाली सरकार कमल के निशान पर मोहर लगा करके हमको सरकार बनानी चाहिए। मित्रों ज्यादा समय लेता हुआ नहीं, मैं ये कहना चाहूंगा, ये बंगाल की प्रबुद्ध जनता है, ये हम सब हैं, और बंगाल में परिवर्तन की तैयारी हो रही है, इसके लिए हमको काम करने की जरूरत है। आप इसमें आगे बढ़े, पूरी ताकत लगाए, और पूरी ताकत के साथ आप भारतीय जनता पार्टी को आशीर्वाद दें, और हम आने वाले समय में सोनार बांग्ला, लखो सोनार बांग्ला, ईश्वर चंद्र विद्यासागर का बंगाल, विवेकानंद का बंगाल, सुभाष चंद्र बोस का बंगाल, हमारे गुरुदेव
रविंद्रनाथ ठाकुर का बंगाल उस संस्कृति को लेकर के आगे चले। मुझे कहने में दुख होता है, लोग बंगाल की संस्कृति की बातचीत करते हैं। कल जो ममता जी ने हुबली में जिस भाषण का प्रयोग किया, जिस भाषा का प्रयोग उन्होंने प्रधानमंत्री जी के लिए किया, जिस भाषा का प्रयोग उन्होंने गृह मंत्री जी के लिए किया, ये बताता है कि वो बंगाल की संस्कृति को का रिप्रेजेंटेशन नहीं कर रहे हैं। बंगाल सोनार बंगाल है, संस्कृति युक्त बंगाल है, यह ममता जी की भाषा का बंगाल नहीं है और उसको हमको फिर से स्थापित करना है, पुनर्स्थापित करना है। इस बात को हमको ध्यान में रखना चाहिए। आप सब लोगों ने मेरी बात सुनी, आपका धन्यवाद। परिवर्तन यात्रा की समाप्ति पर मैं शुभकामनाएं देता हूं। आप लोगों ने गांव गांव में जाकर जो संदेश पहुंचाया है वो जनता ने लिया है, उस संदेश को उस पर वो कार्य करेंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। आपने मेरी बात सुनी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम। भारत माता के, भारत माता के, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, भारत माता के, भारत माता के। नरेंद्र मोदी जिंदा बहुत, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिंदा बहुत, अमित शाह जी जिंदा बहुत, अमित शाह जी जिंदा बहुत, नड्डा जी जिंदाबाद, नड्डा जी जिंदाबाद, जय श्री राम।